वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ओम डीजे ब्लॉग में दोस्त। ये आहूजा का BTZ 1000 वाट का एम्पलीफायर है। ये बीच बीच में साउंड को छोड़ रहा है, साउंड कट हो जा रहा है, तो इसको हम अभी रिपेयर करेंगे। इसके लिए सामान भी मंगाए हैं ऑनलाइन से। ये ऑनलाइन वाला सामान है, आहूजा से मंगाए थे, ओरिजिनल वाला है ये। इसको लगाएंगे और इसको रिपेयर करके देखेंगे साउंड छोड़ेगा या ठीक चलेगा। फिर ये बीजन में प्रॉब्लम है, ये वाला जो वॉल्यूम है ना, इसका प्रॉब्लम लग रहा है। इसको चेंज करेंगे, इसलिए वो बीच बीच में साउंड छोड़ता है। अभी इसको ओपन करेंगे। ये कंपनी वाला पैकिंग है, कैसे पैकिंग करके भेजा है देखो। ये वॉल्यूम के लिए कितना बड़ा पैकिंग करके दिया है। उसका बिल है, ये बिल है उसका। ये इसका ओरिजिनल है, ये अल्फा का है। अभी एम्पली को ओपन करेंगे, अभी इसको ओपन करेंगे। ये BTZ 1000 वाट का मशीन है। उसके बाद ये ऊपर वाला को ओपन करना पड़ेगा, इसको निकालना है। इसको निकाल के हम वॉल्यूम लगाएंगे इसमें। ये है उसका वॉल्यूम किट है, ये वाला वॉल्यूम चेंज करेंगे। ये वाला ये है A10 के मास्टर वॉल्यूम है, ये इसको चेंज करना है। ये सामने वाला है, ये अभी वॉल्यूम लग चुका है दोस्तों। अब इसको ट्रायल करेंगे। ये लगा दिए हम, यही ख़राब था, फाइनली ये तो चालू हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बस इसको वॉल्यूम लगाने के लिए आपको ये सामने वाला खोलना पड़ेगा, ऊपर का भी खोलना पड़ेगा बस। और आप लगा सकते हैं उसको अपने घर में ही इसको। ये इसका जॉइंटर है, इधर सोल्डिंग में खोलना पड़ेगा इसको। और ये इसका स्क्रू है, इसको निकाल के उसके बाद ये सामने वाला कवर को लगाएंगे। ये लग चुका है दोस्तों। ये सब उसका स्क्रू सब ठीक से लगाना है और बस इतना ही तो काम है ये वॉल्यूम लगाने के लिए, और कुछ नहीं करना पड़ेगा। सामने वाला भी फिट हो चुका है। अब ऊपर का लगाएंगे इसको और उसके बाद इसको टेस्ट करेंगे। ये अब चालू किया है दोस्तों, सब टोटल काम शो कर रही है, अभी चालू है।